परिंदों के मकान कहाँ होता है, उड़ते रहते हैं मस्त, विश्राम कहाँ होता है। उड़ते रहते हैं मस्त, विश्राम कहाँ होता है। रहते हैं मगन अपनी ही धुन में, उनका तो बस आसमान होता है। उनका तो बस आसमान होता है। ठहरते हैं ये पल के लिए, फिर उड़ जाते हैं दूसरे जहान के लिए।